औजार जो है ताके होते हैं। ये गाइस इधर माटी पाट रहे हैं। बहुत ही बड़ा गड्ढा था और खेत बना रहे हैं गाइस। देखिए आज जेसीबी आया है, अपना काम कर रहा है। काफ़ी बड़ा गड्ढा था और खेत बनवा रहे हैं। ये अमरूद का पेड़ भी चल जाएगा इसी में।